इस पक्षी की हिस्ट्री अभी तक मिस्ट्री बनी हुई है। आइए इसकी मिस्ट्री को सोल्व करते हैं। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस डायनासोर की थर्ड कॉपी का नाम होइट जीन है, जो एक लिविंग फॉसिल है। मतलब करोड़ों साल पहले जैसा था आज भी वैसा ही है, कोई भी चेंजेस नहीं है। इसका साइंटिफिक नेम ओपिस्थोकॉमस AKA इंस्टिंक्ट बर्ड है, क्योंकि इसकी स्मेल इतनी तीखी है कि शिकार होने से बच जाता है। इसके खाने की प्रोसेस बिल्कुल गाय से इंस्पायर है। ये उड़ने में बहुत ज्यादा कमजोर है, इसीलिए जब इसे खतरा महसूस होता है तो ये सीधा पानी में कूद जाता है। अगर आपने इसे पहली बार देखा है तो एक लाइक कर देना।